हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आशा रखता हूँ सब खैरियत होगा। दोस्तों आज मैं आपको जो दिखाने जा रहा हूँ वो 5.1 नहीं है, सिर्फ 5 चैनल का एम्पलीफायर है जिसमें 5 चैनल है। लेफ्ट सराउंड राइट, रियर सराउंड और सेंटर, ऐसे 5 चैनल उसमें हैं। सब ऊपर का चैनल उसमें नहीं है दोस्तों। और उसमें ये जो सारा आईसी लगाया हुआ है वो दोस्तों LM3886 कंपनी का 68 एक आईसी का चैनल, 68 वॉट पर चैनल एक आईसी है। और दोस्तों ये भी आप देख रहे हैं सचिन सुरती कंपनी का है, जिसका मॉडल नंबर है SS-0350 वॉट। ये पूरा 350 वॉट का एम्पलीफायर है। इसमें एक चैनल 68 वॉट का पावर देती है। और दोस्तों उसके साथ में वायर नहीं आते हैं, किसी के साथ में आते हैं किसी के साथ में नहीं आते। मेरे साथ में वायर नहीं आए थे, इसलिए मुझे ये सारा वायर का जुगाड़ करना पड़ा। और इस तरह से ये पूरा लेबल किया हुआ आता है, आप देख सकते हैं। ये पूरा एम्पलीफायर मैं आपको दिखा रहा हूँ, जो इस तरह से ये पूरा एम्पलीफायर है। ये पूरा लिखा हुआ है जो आप देख सकते हैं। और दोस्तों उसमें ये 4 कैपेसिटर आ रहे हैं, 50 वॉट 10,000 UF के 4 उसमें कैपेसिटर लगाए हुए हैं। और सारा अच्छी तरह से बनाया हुआ है, बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। और इसका हीट सिंक भी काफ़ी हेवी ड्यूटी दिया हुआ है, फिर भी फ़ैन लगाने का ज़रूरत उसमें रहता है, क्योंकि ये बिना फैन से गर्म होने वाला ही है, क्योंकि ये आईसी गर्म होती ही है। तो उसमें 24/0/24 8 एम्पियर का ट्रांसफार्मर लगता है, लेकिन मेरे पास 24/0/24 नहीं है, तो मैंने 20/0/20 लगाया है उसमें। और दोस्तों यहाँ सजेस्ट किया है, आप देख सकते हैं यहाँ 35 प्लस 35 माइनस, यहाँ से आप किसी और चीज़ में देना है, किसी और सर्किट में देना है तो दे सकते हैं। मतलब उसमें 24/0/24 का ट्रांसफार्मर लगता है, कि 24 में 10 DC के बाद ऐड हो जाते हैं तो 35 दिखाता है। अभी मैंने 20 का यहाँ लगाया है, तो यहाँ 29-30 वॉट DC यहाँ पर दिखाता है, लेकिन 20 वॉट चलता है। तो दोस्तों इस तरह से ये मैंने पूरा जुगाड़ टेम्पररी बनाया है। फिर उसके बाद कुछ अच्छे कैबिनेट में उसको फिट करेंगे। मेरा जो पर्पस था, जो आपको दिखाने का था कि ये कैसा आता है, उसकी कीमत बहुत ज़्यादा है दोस्तों, 5,000 से ज़्यादा उसकी कीमत है। और उसका वेट भी काफ़ी हैवी है। तो दोस्तों इस तरह से ये पूरा एम्पलीफायर है, और कनेक्शन बिल्कुल सिंपल है। और उसका ये रेक्टिफायर भी बहुत हेवी दिया हुआ है यहाँ पर। और ये वायर साथ में आते हैं, साथ में नहीं आते, साथ में कोई वायर नहीं आता है। और ये सब ऊपर उसमें नहीं आता, सिर्फ 5 चैनल आते हैं, जो मैंने आपको पहले भी दिखा दिया है। देख लो, ये फ्रंट लेफ्ट, फ्रंट राइट, सराउंड लेफ्ट, सराउंड राइट एंड सेंटर, इतनी 5 चैनल लगती है। सब ऊपर के लिए आपको डायरेक्ट पावर देना पड़ेगा। जो उसमें से जो सब ऊपर है वो डायरेक्ट आपके पास एम्पलीफायर वाला सब ऊपर है, तो आप उसमें यहाँ से डायरेक्ट सब ऊपर का कनेक्शन दे सकते हैं। तो दोस्तों मैं उसका साउंड भी आपको दिखा देता हूँ, बहुत काफ़ी है। ये मैंने स्पीकर सेट किए, नीचे 2 है, ऊपर 2 है, उसके ऊपर एक सेंटर का है, जो मैं साउंड आपको सुना के बता देता हूँ। मेरे वीडियो में ऐसे कुछ खास होता नहीं है, मैं कुछ नया एक्सपेरिमेंट करता हूँ, कुछ नया लाता हूँ। तो मेरी आदत है किसी को शेयर करने के लिए, मुझे अच्छा लगता है शेयर करने के लिए, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो अभी मैं उसका साउंड भी टेस्ट करता हूँ। नॉन कॉपीराइट सॉन्ग ही चलाना पड़ेगा।
और ये उसका मास्टर वॉल्यूम मैंने बनाया है। Time is barely our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. तो दोस्तों उसके बाद 2 और वीडियो आएंगे जो 5.1 चैनल वाले हैं। तो बस यही वीडियो था दोस्तों, अच्छा लगे तो लाइक करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो दोस्तों।